ब्रेक तो बाद एक बार फिर तुहाडा स्वागत है भख दियां खबरां दे विच। और इस सैगमेंट दे विच गल करदे आं आम आदमी पार्टी ते उहदे अंदर पैदा होए काटो क्रेश और इस सब दरमियान कुछ सुखामियां खबरां आप लई ते कुछ दुख पहुँचाउण वालियां खबरां। उन्हां सारिआं दा सुमेल इस एक खबर या एक डिस्कशन दे विच असीं पूरा करन दी कोशिश करांगे। टाइटल इहदा दित्ता गया आम आदमी पार्टी का काटो कलेश कभी खुशी कभी गम, क्योंकि जो मैं दिल्ली वाल झात मारदा तो दिल्ली की एक अखबार उत्थे सर्वे करती है 2019 दी चोणां दे लई ते उस सर्वे अरविंद केजरीवाल लई संतुष्टि का सुनेहा जिहड़ा खुशी का सुनेहा लैके आउंदा, क्योंकि वह सर्वे कहिंदा आ कि दिल्ली दीआं सत्त सीटां दे विचों लोक सभा दीआं सत्त सीटां दे विचों चार सीटां जिहड़ियां आ ਉਹ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਝੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦੀਆਂ ਸਾਫ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਤਿੰਨ ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਅਤੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਫਸਵਾਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿਜ਼ 9% ਵੋਟਾਂ ਹੀ ਲਿਜਾਏਗੀ ਅਤੇ ਫਾਟੀ ਫੇਰ ਰਹਿ ਜਾਏਗੀ। ਸੋ ਇਹ ਸੁਖਾਵੀਂ ਖਬਰ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੀ, ਔਰ ਇਸ ਖਬਰ ਦੀ ਕਟਿੰਗ ਵਗੈਰਾ ਕਰਕੇ ਉਹ ਅਤੇ ਟਵੀਟ ਵੀ ਕਰਦੇ ਆ ਔਰ ਠੁੰਮਣਾ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮੋਏ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਅਜੇ ਜਿਉਂਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਜਿਉਂਦੇ ਨਹੀਂ। ਬਹੁਤਿਆਂ ਨੂੰ ਚਿੱਤ ਕਰਨ ਦਾ ਮਾਦਾ ਵੀ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ 2014 ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਲੀ ਦੀਆਂ ਸੱਤ ਦੀਆਂ ਸੱਤ ਲੋਕ ਸਭਾ ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣਾ ਕਬਜ਼ਾ ਜਮਾ ਲੈਂਦੀ ਆ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਠਿੱਬੀ ਦੇਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਬਰ ਤਿਆਰ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਲੱਗਦੇ ਹੱਥ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਇਹ ਦੁਖਾਵੀਂ ਖਬਰ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਲਈ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਉਂਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਸੱਤ ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 6 ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੇ ਇੰਚਾਰਜ ਨਿਯੁਕਤ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਆ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਇੰਚਾਰਜਾਂ ਦੀ ਨਿਯੁਕਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਪਸ਼ਟ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰੀਏ ਕਿ ਇਹੀ ਇੰਚਾਰਜ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ 2019 ਦੀਆਂ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਮੀਦਵਾਰ ਵੀ ਹੋਣਗੇ ਔਰ ਹਲਕਿਆਂ ਦੇ ਵਾਈਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਚਾਰਜਸ਼ਿਪ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਆ। ਪਰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਇੱਕ ਇੰਚਾਰਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਰਾਹੁਲ ਮਹਿਰਾ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਚਾਨਕ ਆਪਣੇ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਨਿੱਜੀ ਕਾਰਨ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਖੜ ਸਕਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦਿੰਦਾ। ਜਿਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਉੱਠਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਇੰਚਾਰਜ ਜਿਹੜੇ ਬਣਾਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਘਵ ਚੱਡਾ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਹੈਗਾ, ਆਤਸ਼ੀ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਸਲਾਹਕਾਰ ਸੀਗੀ ਹਟਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਸ ਮਹਿਰਾ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਹਟਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਖਬਰ ਇਹ ਵੀ ਨਿਕਲ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਖੇਤਾਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਵੀ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਉਹ ਵੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਕਿਨਾਰੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਚੁੱਪ ਚੁੱਪੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਭਾਈ ਮੈਂ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਵਕਾਲਤ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਸ਼ੂਤੋਸ਼ ਹੁਰੀ ਅਸਤੀਫਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਤੀਫਾ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਆਸ਼ੂਤੋਸ਼ ਵਾਪਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ। ਇਸ ਰਾਜਕਾਰੀ 'ਚ ਬਹੁਤ ਗੰਭੀਰ ਮਸਲਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਲਈ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਪੰਜਾਬ ਵੱਲ ਆਪਾਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਦਿੱਲੀ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰਸਿੱਧੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਚੰਗਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਵੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ, ਉਮੀਦਾਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਬਾਵਜੂਦ ਇਸ ਦੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਟੁੱਟਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਲੋਕ ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਰਨ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੀ ਡਿਕਟੇਟਰਸ਼ਿਪ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਸਵੀਰ, ਜਿਹੜਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਨਾ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸੋਰੀ, ਉਹ ਦਵਲੀ ਹੈ ਜੀ। ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕੀਤੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਬੀਜੇਪੀ ਵੱਲੋਂ ਐਲ ਜੀ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਨਾਲ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਸਟਰਬ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਹ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਲੋਕ ਜਾਣਦੇ ਆ, ਇਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਨਿੱਠ ਕੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਔਰ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਕੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਜੀ, ਹੈਲਥ ਦਾ ਮਸਲਾ ਸੀ, ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਮਸਲਾ ਸੀ, ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਮਸਲਾ ਸੀ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਮਸਲਾ ਸੀ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਮਸਲਾ ਸੀ, ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਦਾ ਮਸਲਾ ਸੀ। ਸੋ ਇਹ ਕੁਝ ਬਰਨਿੰਗਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਸਨ ਦਿੱਲੀ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੈਂਡਲ ਕੀਤਾ। ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕਾਰਜ ਕੀਤਾ ਔਰ ਹੈਲਥ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਡਿਸਪੈਂਸਰੀਆਂ ਦਾ ਮੁਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੋਲ੍ਹੇ ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਉਹ ਚੱਲੇ ਆ ਔਰ ਉਹਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਿਖਦਾ ਆ ਜੀ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਰਵੇ ਆ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਉਹਦੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਖੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆ ਸਕਦਾ ਆ। ਪਰ ਉਸ ਸਰਵੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਆ, ਇੱਕ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਆ ਕਾਂਗਰਸ
इन्ना थले डाउन नहीं जान लगी दिल्ली दे विच। आफ्टरऑल कांग्रेस का दहाकियां दा राज है दिल्ली दे उत्ते, और जेडे केडर कांग्रेस ही केडर आ थोड़े चिरे लई एक वेव हो जाती है, कई बारी नाराजगी हो जाती है तो वो जे रिजल्ट आ जाते हैं, बट लंबे समय के नाराजगी कायम रहे, वो वेव कायम रहे, ये नहीं हुंदा है। सो कांग्रेस मैनू नहीं लगता कि इन्ना माड़ा प्रदर्शन दिल्ली दे विच होएगा, अच्छा प्रदर्शन होएगा, देखण वाली गल है। हुण सैकंड गल जिहड़ी आम आदमी पार्टी दे विच दुखांतक पहलू जिहड़ा है वो अरविंद केजरीवाल होरां दा, आपां बार बार कहिंदे आ कि उहनां दा विहार जिहड़ा पोलीटिकल विहार आ ना वह लोगों नूं समझ आ गया और वो बाहर आ गया और वो बिहार आ दूसरा बंदा बर्दाश्त ही नहीं करना जी। एक डिक्टेटर वांग तुसी आशुतोष का आ जाना, खतान होरां दा परे चले जाना, राहुल मेहरा होरां दा अस्तीफा दे दिते जाना, हालांकि जिवें जिवें जिहड़ी गल आपां कह रहे सी विचार रहे सी वो पार्टी उहदे ते ना भी क्लीयर किया होवे, बट एक अंडरसटैंडिंग तो हो जाती है ना कि उन्होंने लोगों नू ही एम पी दियां टिकटां मिलनियां ने, जिन्हां नू इंचार्ज लाउण दा मतलब है उत्थे जा के अपना आधार करना शुरू कर दिओ। इंचार्ज लाउण दा तां हर पार्टी दे विच यही मतलब हुंदा कि तुसीं फलां जगह लाता है तुहानू, हुण इट मीन तुसीं अपनी तैयारी करो जा के चोण मैदान ही आ तुहाडे लई शुरू हो गया। सो वो चोण मैदान जिहदे लई पद्धरा कर दिता होवे पार्टी ने ते थापड़ा देता होवे जां इशारा कर दिता होवे वो बंदे भी अस्तीफे दे जाण पर उहनां नूं मूंह पुआ जाण, और आशुतोष उहनां दा जाना जिहड़ा छोटी गल नहीं है, बिल्कुल है ना। उस एक एक करके जिहड़ी लीडरशिप बिल्ड हो रही सी, जिहड़े पहला लीडर नहीं सी जी, बट वो हौली हौली बिल्ड हो रहे सी सोसाइटी दे विच, अपना लीडर वाला इमेज पैदा कर रहे सीगे, वो जे एक एक करके केजरीवाल होरां कोलों खिसकणे शुरू हो गए तो फिर भाई वो जिहड़ियां सीटां जितणियां ने जिन्हां नूं लैके वो आस बंद ने उन्होंने उम्मीद ला ली है कि असी चार ही सही सत्तां चों तां वो जितनियां फिर मुश्किल हो जाणियां, क्योंकि लीडरशिप ने आफ्टरऑल तो लीडरशिप का कोई भूमिका होंदी है ना स्थानक लीडरशिप की, जां जिहड़े चेहरे तुसीं एम पी दे तौर पर लैके जाओगे कि वो चेहरियां नूं ना लोक देखणगे। सो देखते ने लोग उन्होंने इमेज नूं देखते ने लोग। सो जे तुसीं वो जिहड़े चेहरे चार बनाए आ लीडर दे जे उही गवाल है, जिवें मैं पंजाब च कहिंदा कि तुहाडे एक दो तीन चार चेहरे सीगे वो एक एक करके इन्होंने ना जिवें वढांगा करीदा जी। सुच्चा सिंह छोटेपुर काम कर रहा लीडरशिप हैगा, ग्राउंड वर्क की हुई है, एक फेस बन रहा है, चल वढ दिओ। गुरप्रीत हुणी है वो घुग्गी तो वड़ैच हो गए जी, वो वड़ैच साहब नूं टंग दिओ, वो एवें खैरे नूं टंग दिओ, एवें भगवंत मान पहला जिवें मजबूर कर दिता उन्हूं अस्तीफा देण वास्ते। सो वो जिहड़ा एटीट्यूड है, वो जिहड़ा पोलिटिकल विहार है, वो किते ना किते फिर दिल्ली दे विच अड़िका बन सकदा, मैनूं लग रहा अड़िका बन सकदा। हुण आपां थोड़ा जिहा पंजाब वल आ जांदे हां, पंजाब दे विच जिस तरीके नाल हो रहा है कि खैरा धड़ा ते भगवंत मान ते केजरीवाल होरां दा धड़ा जिहड़ा है वो वक्खरो वक्खरे नज़र आउंदे आमो सामणे आ, हालांकि कोशिश चल रही है, अमन अरोड़ा होरां ने कोशिश की है कि थोड़ा जिहा नेड़ता बनाई जाए, पर रौं जिहड़ा सुखपाल खैरा दा नेड़ता बनाउण वाला तो बिल्कुल नहीं नज़र आ रहा, क्योंकि बकायदा अज भी फरीदकोट दे विच एक रैली की गई है, उस रैली दे विच एक नवी हरे रंग की रंगण देने की भी कोशिश की गई है, पार्टी नूं खैरा धड़े ने अपने आप नूं थोड़ा जिहा अलहदा करन की भी कोशिश की है आम आदमी पार्टी की रंगण दे विचों। ते इहदे नाल नाल दूजे पासे अज विधानसभा के इजलास लई एक बैठक सदी गई सी हरपाल चीमा जिहड़े विरोधी धिर दे नेता चुने गए उन्हां दे वल्लों, और इस बैठक दे विच सुखपाल खैरा ते बाकी विधायकों नूं भी सद्दा दिता गया सीगा, इन्हां दे विचों कोई भी उस बैठक च नहीं पहुँचता, जिहदे तों बाद थोड़ा जिहा झुकदिआं होइआं इस धड़े दे वल्लों केजरीवाल दे धड़े वल्लों हुण बैठक नूं अगे पा दिता गया, 24 अगस्त नूं इह बैठक होएगी और सद्दा फिर दिता गया सुखपाल खैरा होरां नूं कि इस बैठक दे विच आउण तां कि जिहड़ा इजलास होणा उहदे लई कोई रणनीति तैह कीती जा सके, एक जुटता उहदे विच विधानसभा दे विच दिखाउण लई भावें थोड़े समें लई सी जप्पियां पा लईआं जाण। सो उह चीज़ लई हुण 24 तरीक दी भी संभावना घट नज़र आउंदी है, ते जदों ये दोनों धिरां एक दूजे दे आमो सामने इंज खड़ियां होणगियां तां मतलब तां पंजाब दे विच वी फिर ला पा के परिस्थितियां जिहड़ियां उह खतरनाक ही बणदियां, विधानसभा च वी तुसीं काम नहीं कर पाओगे ते मुड़ के चोणां दे विच 19 दे विच वी तुहाडे लई मुश्किल खड़ी हो जाएगी। बिल्कुल बिल्कुल जसवीर,
पंजाब विच कदी बसपा ने अपना वड्डा आधार बनाया सी पर होया कि जो निरादर बसपा ने पंजाब दी लीडरशिप दा कीता वो होया कि जिन्ने भी वो जुझारू लीडर सन वो इधर उधर किर गए, कोई अकाली दल से चल गया, कोई बीजेपी चल गया, कोई कांग्रेस चला गया और किसी ने अपनी पार्टी बना ली वक्री। और जेड़ा पंजाब दे विच एक वड्डी तेर बन रही सी सियासी वो खेरू खेरू हो गई। तो अज असी बसपा का पंजाब विच आधार जेड़ा आ वह बहुत मुठ्ठी भर रह जाता है जी। तो की हुंदा है जेड़ा थले वाला कैडर आ वह भी घबरा के इधर उधर किरना शुरू हो गया। उही हाल हुण इस वेले आम आदमी पार्टी का आ। काली जी ने नुकता बिल्कुल सही पढ़िया आ बई उन जेड़े आत्म मुग्ध धार वो केजरीवाल दे विच आ चुकी है इस वेले। और ये सानू आत्म मुक्तता जदों असी जिहड़े वड्डे ना आम आदमी पार्टी दे चाहे वह दिल्ली विच जिन्हां ने आम आदमी पार्टी नू खड़ा कीता सी जोगिंदर यादव वर्गे बंदे ने जां पंजाब दे विच तो उन्होंने जिस तरह दरकनार किया गया बड़े बेआबरू होकर जिन्हों कहिंदे वी तेरे कूचे से निकले हम तो वह हाल की इन्होंने तो उहदे नाल की होया आम आदमी पार्टी जिहड़ी आ उह जी डावांडोल हो गई। हुण जो असी इस सारी सिचुएशन जिस भी पंजाब दी विच आंदी पई आ ना हुण तो जो असी सुखपाल खहरा का धड़ा देखते हैं तो किसी बन्ने भी लिफदा नज़र नहीं आ रहा। पार्टी भी नहीं छड़नी उन्होंने पर वो लिफ भी नहीं रहे। उधर केजरीवाल का धड़ा मैनू लगता आ भी इन्हां दोनों दे कम्यूनीकेशन गैप बहुत वड्डा हो जा रहा, कम्यूनीकेट नहीं कर रहे। केजरीवाल कोल मौका सी वो पंजाब च आए बड़ी दूरी बना के रखी, जे उदों ही वो हैंडशेक तो किया जा सकता सी ना, तुहाड़ी पार्टी का विधायक आ पंजाब का सिर कट नेता आ तुसी उन्हां नाल हैंडशेक तो कर सकते सी, उत्थों तक भी नहीं किया, ये दूरी बनी रही। तुसी बाद चो परिवार का साडे घर का मसला ये करता तुसी मीडिया च कह रहे हो। और ये जिहड़ा नज़रिया जसवीर ये नज़रिया जिहड़ा आ पार्टी नू लंबे समय के नुकसान करांदा, छोटे समय से शोर्ट पीरियड से तो नुकसान है ही है आ, लंबे समय के भी कोई सिर कट बंदा जो ताड़ी पार्टी ना जुड़ेगा ही नहीं। और काडर के भी जी थले भी मेहनत करन दा जिहड़ा ना भी जे असी किते किसे मुकाम ते पहुँच भी जाने तो सानू अगों फिर सिर वढ़ दिता जाना आ, वो काडर जिहड़ा आ वो भी निराशा में जाता है। जी हम मीटिंग की गल की है ना 24 तो विधानसभा का इजलास शुरू हो जाना है, इट मीनस कि इन्हें को समा ही नहीं रहना, फिर तैयारी कितों करे, समा ही नहीं रहना। और इतने भी ये आ सुखपाल खहरा होना ने अपने आप को उपर करने की कोशिश करने की है पर ये फिर आम आदमी पार्टी का नुकसान ही है। मैं एक जसवीर इस नुकते जो आनंद साहब होर ने छेड़िया ना ये कला सुखपाल खहरा ने अपने आप को उपर रखना एक सवाल है, पर इहदा मतलब है तुसी पंजाब दे इंटरस्ट नूं छिके टंग रहे हो। बिल्कुल ये भी बहुत वड्डा दुखांत है कि अपोजिशन विच बैठे हुए लोग हुण सुखपाल खहरा लोगों नूं तां ये कहिंदे फिरदे, हालांकि आपां जाणदे हां सारे वो जो कह रहे हैं तो जो कर रहे हैं चंगी तरह जानते हैं और उन्होंने असी बार बार एनालिसिस भी किया इत्थे, ये कह रहे हैं कि असी पंजाब दे हित दे विच आ, ओके ठीक है तुसी पंजाब दे हित चो, ये कह रहे हैं असी पार्टी दे विदिन संघर्ष कर रहे हैं, बहुत वधिया गल आ भाई, जे पंजाब दे हित चो पार्टी दे विदिन संघर्ष कर रहे हो तो तुसी मीटिंग च क्यों नहीं जा रहे, तुसी मीटिंग च जाओ, लड़ाई अपनी पार्टी दे लई जारी रखो, पर पंजाब दे इंटरस्ट ये जाता आ कि आम आदमी पार्टी दे सारे विधायक इकट्ठे होण, कोई रणनीति बनाउण, वो चाहे जस्टिस रणजीत सिंह कमीशन की रिपोर्ट बारे कुछ बोलना है या दूसरे बिलों बारे कुछ अपने विचार रखने ने उत्थे डिबेट कर। पर इत्थे एक एक नुकता नाल भी मैनूं लगदा विचार लैना चाहिए कि केजरीवाल होरां दे धड़े नूं भी पता सी फरीदकोट दे विच उहनां दी कन्वेंशन रखी हुई है, रैली रखी हुई है, तो फिर बैठक नूं जिहड़ा उस हिसाब नाल अगे पिछे करके भी रख्या जा सकदा सीगा, जान बुझ के उस समय रखी जाती जो खहरा नहीं आते तो अपने आप में चंगा साबित करने की। मैं जसवीर मैं कहना मैं उन्होंने कितने कभी दावा ही नहीं किया, उन्होंने पहला दावे किए थे मुड़ के वह तो दावेदारों तो भज ही गए। आम आदमी पार्टी ने कदे दावा नहीं किया कि असी पंजाब वास्ते
आ साडियां हुण डिमांड्स ने, पहला भावें 100 दावे करते रहे आ, पर खैरा तो बार बार ये कह रहा है कि मैं आम आदमी पार्टी नूं चुठला रहा ना अपने वालों कि ये ठीक नहीं कर रहा, मैं ठीक कर रहा पंजाब दे वास्ते। सो मैं कहना जिहड़ा नहीं कह रहा उन्हूं अलामा कानू दईए, जिहड़ा कह रहा है लोगों नूं, कह रहा बार बार कह रहा कि असी पंजाब दे लई कर रहे हैं, असी पंजाब दे लई कर रहे हैं, अटोनमस बना दिओ बॉडी साडी जिहड़ी इकाई है उहनूं आज़ाद कर दिओ उन्हों, मतलब जो जो नारे ला रहा जिहदे गल दे उत्ते जोर दे रहा वह है पंजाब दे कंसर्न, ते पंजाब दे कंसर्न इस वेले ये कह रहे हैं कि तुसी विधानसभा च जाओ, एकजुटता भी दिखाओ, एक मुठता भी दिखाओ, एका दिखाओ ते अपनी गल उत्थे रखो ताकि तुहाडी गल लोकां च जा सके ते लोकां दे मनां च एक डिबेट पैदा हो सके। पर सर शंके इस गल दे भी हैगे दोनों धिरां नूं कि जिहदी धिर दे आगू ने भी उठ के मुद्दा चुकिया ते दूजी धिर ने उहदी हमायत च खड़े नहीं होना उत्थे विधानसभा दे विच, इस गल दे शंके जिहड़े दोनों पासयां नूं हैगे आ, इह हरपाल चीमा होरां नूं भी हैगा कि जदों मैं विरोधी धिर दे नेता दे तौर ते किते खड़े होके कोई मसला चुकिया, कुछ विरोध दे विच बोलिया सरकार दे, ते मेरे पिछे जिहड़ी इक फौज खड़ी होनी चाहीदी आ मोरल सपोर्ट करन लई सरकार नूं दाबा देण लई, उहदे विच जिहड़े 8 विधायक आ उह खड़े हुंदे नजर नहीं आउण, मतलब जसवीर बिल्कुल ठीक, बिल्कुल बिल्कुल तुसी ठीक एनालिसिस कर रहे हैं, पर फिर सानू तो यही कहना बनता ना कि दोवें धिरां फिर टारा ना मारन प्लीज, पंजाब नूं उहदी अपनी होनी ते छड़ दे, लोक लड़ लैंदे हुंदे ने बिल्कुल, और हुण तक लड़दे आए ने, इह वी गल कही जा सकदी आ।